बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सारे तकने वाले दोस्तां बाबा, अस्सलाम वालेकुम। सारे खुश आमदीद साढ़े यूट्यूब चैनल ते असी इंशाल्लाह जो मौजूद हाँ जनाब पिंडी इस्लामाबाद जे पहला फार्म है बाबू फार्म के नाम से ये बनाया गया। टैक्सला के करीब बाथर मोड़ के करीब एक गाँव है, उसके फार्म बनाया गया। असी उत्थे अज मौजूद हाँ क्योंकि काफ़ी लोगों को मैं सुनिया तो मैं आख्या मैं वजा चेक करा, असी जाके चेक करा कि वाकई इस तरह के बैल इन्हें पाले नो, क्योंकि बहुत अच्छे बैल माशाल्लाह इत्थे आके तकिया साड़ा दिल खुश हो गया। इतने अच्छे बैल इन्हें इतनी मेहनत नाल जनाब पाले ने, थोड़े नज़र आ रहे हैं तुहानू, तक लो सारे कि बड़े खूबसूरत अंदाज नाल इन्हें पाले नो, बड़े सोहने बैल पाले ने। तो ये जनाब इन्हों की खसूसियत भी इन्हों को पुछसा इन्हों किस तरह तुसा पालिया और क्या खिला खिला के इन्हों पालिया, ये तको जनाब जिस ते नज़र पैनी है वो पहले नालों ज़्यादा पलिया नज़र आता है। बहुत खूबसूरत जनाब कुरबानी वास्ते इन्हें तैयार किए ने, आम गोश्त वास्ते कुरबानी वास्ते इन्हें तैयार किए ना। यह भाई जनाब इन्होंने मेहनत करना है, इन्होंने पालना है। इस को पुछसा कि इन्होंने क्या खिलाने हो और किस तरह इन्होंने पालने हो, कितनी मेहनत इन्होंने की जाती है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जनाब, ठीक हो जी? अच्छा भाईजान ये दसो कि इन्होंने तुसी जनाब केड़ी चीज़ खिलाने हो कि माशाल्लाह इतने मोटे ताजे होए ना? भाई जी इन्होंने खल खिलाने हैं, दही पिलाने हैं, दूध पिलाने हैं जी, माशाल्लाह, तेल वगैरह देने हैं जी। ठीक है, ते इन्हों ठीक है। वो फार्म ते जिस तरह फीड वगैरह पाई जाती है मोटा करने वास्ते, कोई फीड नहीं पाने हैं, अच्छा ना आलू वगैरह, ना कोई टीके लाने हैं। हाँ आलू भी अक्सर मैं सुने जी फार्मा ते खिलाई जाते हैं। नहीं, ना आलू खिलाने कुछ ठीक नहीं, है, ये दाला खिलाने हैं जी। माशाल्लाह, छोले की दाल होगी, ठीक हो सूजी गया, होगी, ठीक हो गया। दूसरा दही वगैरह भी, दही वगैरह जी। ठीक है, तेल शेल भी पाने हो? हाँ जी, ते बिल्कुल तेल भी पाने हैं। वेरी गुड। खल यानी खिलाने कि हैं, कणक थोड़े खिलाने आखण हैं। का मकसद ये है कि सारी देसी चीज़ां हाँ जी, खिलाने। हाँ जी, बिल्कुल देसी खिलाने वेरी हैं। गुड, यानी कि देसी चीज़ां नाल पलन जी तको जनाब, ते देसी चीज़ां नाल पली दा गोश्त भी देसी होंदा वे, ते देसी गोश्त जनाब बेहतरीन चीज़ तैयार हुई है। ए तको जनाब मक्की डाल के खिलाने हैं। माशाल्लाह जी, मकई भी खिलाते हैं जी डाल के, इन्होंने कणक भी डाल के खिलाते हैं, कह रहे हैं चने भी खिलाते हैं डाल के, चने भी डाल के माशाल्लाह। दाल पाने हैं। घी शे भी खिलाते हो? बिल्कुल देसी घ्यो है। माशाल्लाह देसी घ्यो भी खिलाते हैं जी। उस तो बाद और जनाब मकई तो अलावा दही तेल, हाँ जी बिल्कुल। तेल भी माशाल्लाह जी। बहरहाल बहुत अच्छे दान हैं जी माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। सारे दोस्त अब आप जनाब इस वीडियो में शेयर करो, लाइक करो, साढ़े चैनल सब्सक्राइब करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ तो फ़ायदा उठा सकन, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देसी चीज़ां मिल सकन जनाब। तो ये सारे लोग इस चीज़ जनाब फॉलो करो। तो मैं जनाब नंबर देसा सारे जिस जो भाई भी कोई रबता करना चाहे ना भाइयों नाल फार्म ना विजिट करना चाहे वो आवे फार्म चेक करे, विजिट करे और इंशाल्लाह सफाई भी कैसी है अपना खूबसूरत, हाँ बिल्कुल खूबसूरत सफाई है, सफाई नहीं है बिल्कुल बिल्कुल ऐसे भी लगे हुए हैं। ये बिल्कुल पंखे चल रहे हैं जी, ये देखें जी, ये बैलों के लिए पंखे इन्होंने लगाए हुए हैं बहुत मेहनत के साथ। ये माशाल्लाह सफाई बहुत अच्छी है, पंखे हैं, गर्मी का बंदोबस्त है, हर चीज़ इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से की हुई है। तो मैं बल्कि दावत दूंगा तमाम दोस्त अब आपको कि वो आएँ और यहाँ पे एक दफ़ा विज़िट करें तो आपका दिल खुश हो जाएगा। इंशाल्लाह आपको ऐसे बैल इस्लामाबाद और पिंडी में यकीनन कहीं नहीं मिलेंगे। तो अभी मैं आप सब तमाम दोस्त को नंबर बता रहा हूँ कि अगर आप कोई दोस्त भी यहाँ पे आना चाहे, रब्ता करना चाहे तो वो रब्ता कर सके। ये पहले भाई एक नंबर है 0312533926, दूसरा नंबर है 0314530417 एक दफ़ा फिर नंबर आप सुन लें 031252333926। ये एक भाई का नंबर है और दूसरे भाई का नंबर है 0314530417 इन नंबरों पर रब्ता करके आप इस फार्म का विज़िट कर सकते हैं जी। शुक्रिया, ज़रूर इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी वीडियो को शेयर कीजिएगा।